बॉयज हम लोग हैं मोटरवे पे एबटाबाद की तरफ। ये जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम फिर अपनी राइड स्टार्ट करने लगे हैं इस्लामाबाद से एंड एज़ यूजुअल माय कंपेनियन R1200 GS से, और मेरे साथ हैं कुछ दोस्त लाहौर से और अब्दुल्ला मेहता साहब हैं R1200 GS एडवेंचर पे, खैशराज समी है यामाहा सुपर टेनरी पे, और वासे मरवत BMW F800 GS पे, काशिफ गुरकी F800 GS पे, और ज़िशान ताहिर बावलपुर से F650 GS पे। आज हम लोग राइड करने लगे हैं टूवर्ड्स छत्तर प्लेन, और चलिए राइड को एंजॉय कीजिए। आई एम श्योर यू विल लव इट। सो गाइस, हमने सोचा कि GT रोड से उतरकर मोटरवे पे पर ही चढ़ने की एक अटेम्प्ट की जाए। मोटरवे का रास्ता दिखाते हुए गूगल मैप हमें इस रोड के ऊपर ले आया, विच केम आउट टू बी अ वेरी गुड रोड। नॉर्मली गूगल किसी बेहतर रोड के ऊपर नहीं लेकर जाता, टुडे इट्स ऑल डिफरेंट यार। और ये रोड इज हेडिंग टूवर्ड्स हरीपुर से आगे मानसेहरा, और मानसेहरा से हम दोबारा से अपने ट्रैक के ऊपर हो जाएंगे टूवर्ड्स बालाकोट। एक जमात हमारे दोस्तों की बालाकोट में मौजूद है जो कि कराची से दीन की खिदमत के लिए, दीन की मेहनत के लिए निकली हुई है। तो हम इंशाल्लाह उनकी नुसरत करेंगे जमात की बालाकोट में, और फिर आगे हम अपने डेस्टिनेशन की तरफ छत्तर प्लेन की तरफ राइड करेंगे। ऑल सडन इस रोड के ऊपर हमारे सामने एक बड़ी खूबसूरत जगह खानपुर डैम। आइए आपको खानपुर डैम दिखाते हैं। मुझे भी मज़ा आया। Guys, we just turned off the Scala. अब हम अपनी बातें करेंगे। It's one of a chance कि उन्होंने हमें अलाउ कर दिया है एबटाबाद हवेलियाँ मोटरवे के ऊपर। Now we are riding towards एबटाबाद, और just check out the amazing sights around. One of the most beautiful motorway in Pakistan. हमने हमेशा से ख्वाहिश की थी कि यार जब भी हम गाड़ी पर इस मोटरवे से गुजरते थे कि एक चांस मिले और हम
मोटर बाइक से ऊपर भी इस मोटरवे को राइड करें तो मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत मज़े आ रहे हैं यार। जस्ट इमेजिन द सीरीन ब्यूटी ऑफ दिस रोड, जस्ट फील इट। तो विल ओबे द रूल्स, हम बिल्कुल भी ओवर स्पीड नहीं करेंगे और हम इस रोड को जितना एब्जॉर्ब कर सकते हैं उतना एब्जॉर्ब करेंगे। आ रही हैं बहुत सारी आ रही हैं। ये भी आ रही है सामने जगह।
वापस आ जाए साथी, वापस आ जाए, वापस आ जाए, वापस। ओ हो आया नीचे यार। हाँ अरे आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आराम से आ जाओ, आराम से। मस्त हो गया, मस्त हो गया। अब ऐसे भी नहीं है। Such a beautiful place, yaar. Outstanding. We just went down, got down here from the CPAC. ये साथ हमारे केके जा रही है ऊपर, और just look at the view, beautiful. चलो कोई नहीं चलते हैं बस, ठीक है। ओ मौलवी साहब आ जाए, जवाब भी वो खड़े हैं यार। मोटरसाइकिल निकालना मुश्किल होगा, इसीलिए उतारने। खाई साहब ध्यान से ब्रेक। जवाब यही कैसे हैं सामने? हाँ ना, तो और क्या। रात के 1:12 हो रहे हैं और हम लोग एंटर हो रहे हैं इस्लामाबाद में जीटी रोड से। फाइनली टुडेज रादर दिस वीकेंड्स राइड इज कमिंग अप टू एन एंड। केम आउट टू बी अ मार्वलस रोड ट्रिप। हमने 2 दिन में तकरीबन 500 माइल का जर्नी किया, जिसमें हमने एक बिल्कुल नई जगह अनएक्सप्लोर्ड बिफोर। मैं उस जगह पर या मेरे दोस्त उस जगह पर पहले नहीं गए हुए थे। छत्तर प्लेन दैट इज़ क्लोज टू बटल, माउलेस प्लेस। 2-3 घंटे के रेडियस में इस्लामाबाद के आपको इससे बेहतर जगह नहीं मिल सकती। हज़ारा एक्सप्रेस वे वॉज आउटस्टैंडिंग। CPAC मानसेरा थाकोट पैच वॉज मोर देन आउटस्टैंडिंग। इतना सीनिक रोड के बस क्या बताऊँ आपको। सो फाइनली आज की राइड अपने अख्ताम को पहुंचती है। अगर आपको हमारी राइड्स पसंद आ रही हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से भी शेयर करते रहिए। इंशाल्लाह अगली किसी वीडियो में किसी नई डेस्टिनेशन के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।